ये गाय और इसका छोटा बच्चा दोनों दिन भर खेत में हल चलाते हैं और भुट्टे का खेती करते हैं और उसमें पानी डालते हैं। धीरे धीरे भुट्टे का पेड़ बड़ा होता चला जाता है, लेकिन एक दिन एक हरामी बंदर हाथ में तलवार लेकर खेत में आ जाता है और भुट्टे के पेड़ को काट के बर्बाद करने लगता है। ये सब गाय देखती हैं और बंदर के पास आती है। बंदर के पास तलवार होने के कारण गाय के ऊपर तलवार से वार करके मार डालता है और तभी गाय का छोटा बच्चा ये सब देखता है और जोर जोर से रोने लगता है और फोन करके पुलिस बुलाता है। पुलिस आती है। गाय का बच्चा रोते हुए पुलिस को सारी बात बताता है। पुलिस वाले गाय के बच्चे की बात मान लेते हैं और बंदर को हथकड़ी पहनाकर जेल ले जाती है। ये क्या आपने इस बच्चे के लिए अभी तक